अगर आपको बोतल के कैप सील की स्ट्रेंथ, लीक रेजिस्टेंस और प्रेशराइज्ड स्टेबिलिटी टेस्ट करनी है तो सिक्योर सील टेस्टर इज परफेक्ट फॉर योर एप्लीकेशन। अब बात करते हैं वैक्यूम लीक टेस्टर की। इसका यूज होता है फ्लेक्सिबल पैकेजिंग के लिए, जैसे पाउचेस, ट्रेज, ब्लिस्टर्स, पैक्स एटसेट्रा। यह टेस्ट का मेथड डिफरेंट है। सैंपल को वैक्यूम चैम्बर में रखा जाता है और अंदर का प्रेशर ग्रेजुअली कम किया जाता है। अगर पैकेजिंग लीक प्रूफ नहीं है तो वो या तो फूल जाता है या कोलैप्स हो जाता है। ये आइडियल है जब आपको पैकेजिंग बॉडी या एज सीलिंग का इंटीग्रिटी चेक करना हो विदाउट यूजिंग इंटरनल प्रेशर लाइक इन बोटल्स।